घूम रहा है, ये देखिए ये एक नंबर। देखिए दोस्तों जो बताते हैं ना बीन बजाने के बाद सांप को ऐसे ऐसे बजाते, देखिए मैं मान लीजिए बीन रखा हूँ ये और मैं बजा रहा हूँ ऐसे करके, तो ये सिर्फ मूवमेंट देखता है कि सामने उसके क्या हो रहा है। ऐसा नहीं कि इनको सुनाई देता है। ये अपन जैसे मूवमेंट किए, देखिए इधर आया ये लेके बीन इधर घूम रहा है, ये देखिए ये